एसी से आ रही है वो आ रहे ना एसी आ गया उसमें एसी आएगी पक्का चल गो ज़्यादा स्पीड तो नहीं है 140 तो पेड़ में डाल जाने 160 डीजल है नहीं एसी है डीजल डीजल ही लगता है डीजल ही है। एसी नहीं आएगा। तीन चार डिब्बे लेके बता रहे हो जूम देगा देख गाड़ी इंजन के सामने गाड़ी किसी लग रही है।